पुरानी कहावत है कि सबसे ऊपर जाना है तो बहुत सारी मेहनत चाहिए, लेकिन अगर सबसे ऊपर टिकना है तो माँ की दुआ चाहिए। तुम्हारा मुझ तक पहुंचना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है, क्योंकि धूल कितनी भी ऊंची चली जाए कभी आसमान को गंदा नहीं कर सकती। Hey yo, G-Funk, the flame's about to drop. मैं फिर आसमानी मैनू धरती ते डोल दिया, कुछ भी नहीं जेड़े मैनू बड़ा कुछ बोल दिया।